थोड़ा अपने बारे में एक्सप्लेन कर देता हूँ पहले. मैं नया नया कॉलेज में आया तो मुझे मिली एक लड़की. हाँ, क्रश वाली लड़की, क्रश. तो कॉलेज का पहला क्रश यार, मैं रोज उसे देखता था, कैंटीन में बैठता था घंटों उसे देखने के लिए. और एक हफ्ते बाद उसे पता चल गया कि मैं उसे देखता हूँ. समझ रहे हो ना, क्रश को पता चल गया कि तुम देख रहे हो उसे. तो जब उसे पता चला, उसने अगले दिन देख के मुस्कुराया. भाई साहब, क्रश ने मुस्कुराया यार तुम्हें देख के. तुम अलग ही दुनिया पे चल रहे हो, तुम्हारा कोई खुशी का ठिकाना नहीं होता उस टाइम. तो मैं बहुत खुश, मैं घर गया, मैंने कहा आज कुछ लिखते हैं. तो उस टाइम उसके लिए जो लिखा तुम्हें बता रहा हूं, अर्ज किया है कि वो नजरें जो झुकी तो दिल पिघल गया, वो जुल्फे जो उड़ी तो दिल संभल गया, वो मुस्कुराहट जो दिखी तो मन बहल गया, और वो मासूमियत जब जलकी तो दिन बन गया. कमाल तो सब उनका है जो मैं यूं लिख पाता हूं. जब भी उन्हें देखता हूं सिर्फ देखता ही रह जाता हूं. चाहते तो बहुत होंगे उस हसीन चेहरे को, पर इकलौता मैं ही हूं जो आशिक कहलाता हूं. यार वैसे कॉलेज में आने से पहले एक गर्लफ्रेंड थी मेरी, एक ही थी. तो ऐसा था, उस रिलेशनशिप में बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी. ऐसा होता ना कि मतलब सबके साथ होती है जनरली. तो जब ब्रेकअप हुआ उसने रीजंस दिए कि तुम ना केयरिंग नहीं हो और ध्यान नहीं रखते. होता है ना वो टिपिकल लड़के वाला कि तुम समझते नहीं हो. तो वो चीजें दिमाग में आने से पहले दिल में आ गई. तो वही उसे समझाने के लिए फिर कुछ लिखने का ट्राई किया. तो फिर से अर्ज किया है कि बीते हुए लम्हों की भी अपनी जिंदगानी है, हर मुलाकात के पीछे कोई ना कोई कहानी है. वो चाहे तो भूल जाए लेकिन तुम्हें निभानी है, क्योंकि ये प्यार का चक्कर है और ये कहानी बड़ी पुरानी. मोहब्बत की राह में चल तो पड़े हो तुम, जरा संभल कर चलना कहीं खो ना जाओ तुम. रुकावटें आएंगी ये बात लिखवा लो मुझसे, क्या उस नाजुक मोड़ पर साथ निभा पाओगे तुम. वादा तो किया है तुमने, क्या उसे आगे भी सताओगे. दिल तो तोड़ दिया है उसका, क्या उसे वापस जोड़ पाओगे. मांग तो लिया है तुमने उसे अपने रब से, अब कसम खाकर बताना क्या उसे फिर से खुश रख पाओगे. तो बात ऐसी, जो ब्रेकअप हुआ वो 4.5 साल चला था. तो जिस तरह उसने खत्म करा यार, एक वैलिड रीजन नहीं लगा मुझे. मतलब मैं सेटिस्फाइड नहीं था. टूट जाता है इंसान अंदर से. 4.5 साल बहुत बड़ा टाइम स्पैन, और बचपन की बात ही है देखा जाए तो. तो उसे बताने के लिए कि सिर्फ तू ही नहीं है और भी है, तो कुछ लिखा. सोचा था उन आंसुओं को भी पी जाऊंगा जो तेरी आंख से बाहर भी नहीं आएंगे. सोचा था हर एक लम्हे को समेट लूंगा जो हम तेरे साथ बिताएंगे. सोचा था कि हर दम मुस्कुराऊंगा जब लोग मुझे तेरे नाम से चिढ़ाएंगे. और सोचा था कि तुझे अपना बनाऊंगा जब कुछ दिन और बीत जाएंगे. पर बहुत सुन ली तुम्हारी, अब मुझे कहने दो. बहुत दर्द सहा है मैंने, अब किसी और को सहने दो. जिस प्यार की बात करते तो तुम, वो झूठा प्यार तो रहने दो. That's it. Thank you. Record your poetry, शायरी, story with music only on Nojoto app. Download the app now.